गैस तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो और बताइए, आज हम आप लोग के बीच में लेकर आए फिर से एक न्यू गेमिंग वीडियो। तो आज का वीडियो बड़ा ही शानदार होने वाला है। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग आपको दिखाने वाले हैं गेमिंग वीडियो। तो आप लोग ऐसे प्यार और सपोर्ट बनाए रखें और अपने भाई को सपोर्ट करें, अभी गेमिंग 00 को, और शेयर करें। फिर मिलते हैं गेमिंग वीडियो के साथ, एक नए एडिट के साथ। तो ऐसे ही आप लोग प्यार बनाए रखें। जलवा है हमारा। तो वेलकम टू अ न्यू गेमिंग वीडियो। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो गाइस, आज मैं आया हूँ फिर से एक न्यू गेमिंग के साथ। गाइस, जैसे कि आप लोग को पता है कि फाइनली सब्सक्राइबर मेरा 700-800 के आसपास में पहुँचने वाला है। तो आप लोगों का प्यार और सपोर्ट से ये हो पाया है गाइस। आप लोग और ज़्यादा से ज़्यादा अपने भाई को सपोर्ट करो और लाइक करो और शेयर करो। गाइस, जितने भी भाई मेरे यूट्यूब पेज पे नए हो वो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि मैं एक से एक अच्छा गेमिंग लाऊंगा। और इससे आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट होगा तो मैं आप लोगों के लिए एक से एक नया कंटेंट लाऊंगा, जिससे आप लोगों को काफ़ी मज़ा आएगा देखने में। तो गाइस, ऐसे ही आप लोग प्यार और सपोर्ट बनाए रखो, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, अपने छोटे भाई को सपोर्ट करो। मेरा यूट्यूब आईडी का नाम है अभी गेमिंग 00, जो कि मैंने 2 दिन पहले इंस्टाग्राम पे भी आईडी बनाया है, जो कि सेम है, अभी गेमिंग 00 के नाम से ही। लोग वहाँ पे भी जाकर फॉलो करो। तो गाइस, ऐसे आप लोग प्यार और सपोर्ट बनाए रखो। हम आप लोग के लिए एक से एक गेमिंग वीडियो लाएंगे आप लोगों के बीच। तो ऐसे आप लोगों का प्यार और सपोर्ट चाहिए गाइस, तो प्यार और सपोर्ट करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तो अगले धन्यवाद। हे गैस, तो वेलकम टू न्यू गेमिंग वीडियो। तो कैसे आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। सबका भाई का 800 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुका है, जैसे कि आप लोगों को पता ही है। ये आप ही लोगों के प्यार और सपोर्ट से हुआ है गैस। आप लोग ऐसे अपने भाई को प्यार और सपोर्ट दो, अपने भाई को सपोर्ट करो ज़्यादा से ज़्यादा। आपका भाई ऐसे ही एक अच्छा वीडियो लाएगा आप लोगों के बीच। बस काफ़ी फंटास्टिक गेम है। जिन भी भाई को अच्छा लग रहा है, ये भाई कमेंट करके वो नाम पूछ सकते हैं, मैं उनको गेम को नाम बता दूंगा। वो भी डाउनलोड करके खेल सकते हैं, जो कि प्ले स्टोर पे भी है, मिल जाएगा भाई। काफ़ी फंटास्टिक गेम है। जो भी भाई यूट्यूब चैनल पर नया आए वो सब्सक्राइब कर लो।